हेलो दोस्तों, मैं आपका अपना अंजय शर्मा। तो कैसे हैं आप सभी लोग। मैं आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे। तो आज हम करने वाले हैं हार्ट साउंड और ईसीजी, यानी कि आज हम हार्ट को कंप्लीट कर लेंगे। फिर हार्ट हमारा हो जाएगा कंप्लीट, फिर तुम कहोगे उस चीज़ को, हम टॉपिक को उठा लेंगे, उस टॉपिक के बारे में करेंगे स्टडी। कमेंट में बता देना मेरे को, ठीक है। अगर किसी ने कमेंट नहीं करा तो फिर मैं मेरी मर्जी से जो टॉपिक उठाऊंगा बढ़िया सा उठाऊंगा, और समझ आ रहा है तो मेरे को कमेंट में बताइएगा। तो ठीक है दोस्तों, आज हम इसको करते हैं कंप्लीट। तो चलिए, हार्ट साउंड यानी कि जो हमारे दिल को, मतलब कि जो हमारे ये वाल्व होते हैं, ठीक है, इसमें ब्लड आता है जाता है। वाल्व खुलने की, मतलब खुलने की और बंद होने की जो आवाज़ होती है उसको हम बोलते हैं हार्ट साउंड, ठीक है। चलो ये डेफिनेशन को देखते हैं इसकी को। हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस्ड ड्यू टू कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। हार्ट साउंड प्रोड्यूस करता है कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट मसल्स, ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ द वाल्व ऑफ हार्ट। हार्ट साउंड प्रोड्यूस करता है कॉन्ट्रैक्शन, यानी कि जो हमारे एट्रियम वेंट्रिकल जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं आपस में तो आवाज़ अलग आती है। रिलैक्सेशन मतलब कि रिलैक्स होते हैं जब आवाज़ अलग आती है। ओपनिंग एंड क्लोजिंग कब, जब वाल्व हमारे ओपन होते हैं और क्लोज होते हैं तब, ठीक है। द प्रोड्यूस ऑफ टू साउंड, प्रोड्यूस करता है हमारा हार्ट साउंड दो तरह के साउंड निकालता है। व्हेन, जब, कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन, जब कॉन्ट्रैक्ट होता है हार्ट में और रिलैक्स होता है हार्ट में, रिलैक्सेशन होता है, ठीक है। तो दो साउंड निकालता है। वो दो कौन कौन से हैं उनको भी मैं बता रहा हूँ। एक है लब, एक है डब। जो लब साउंड होता है वो हमारा फर्स्ट साउंड होता है, जो कि प्रोलॉन्गेड, यानी कि लंबी ही आवाज़ आती है उसकी। एंड ड्यू टू क्लोजर ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। लब की आवाज़ कब आती है, जब हमारा एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व क्लोज होता है, यानी कि ये हमारा है एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, ठीक है। ये हमारा जब बंद होता है, जब तो आवाज़ आती है हमको लब साउंड, ठीक है। सेकंड है हमारा डब, ये है हमारा सेकंड साउंड, और ये शॉर्टर है, इसकी थोड़ी ही आवाज़ आती है। और ये जब क्लोज होता है तो ऑर्टी एंड पल्मोनरी वाल्व जो ये क्लोज होते हैं तब ये आवाज़ आती है, ठीक है। तो अब आता है हमारा ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, यानी कि जब भी हमारे हार्ट में कुछ भी प्रॉब्लम होती है, हार्ट अटैक या फिर अन्य बीमारी जो भी है, हार्ट बीट धीरे चल रही हो, जो भी अन्य बीमारी है हार्ट से रिलेटेड, तो हम ईसीजी कराते हैं। तो वो ईसीजी को डॉक्टर देख के बता देता है तुम्हारे को हार्ट में प्रॉब्लम क्या है क्या नहीं है। तो वो कैसे पहचानता है ये मैं तुमको समझाऊंगा, ठीक है। ईसीजी होता क्या है, पहले तो इसको देखते हैं। व्हेन मसल्स कॉन्ट्रैक्ट, जब मसल्स हमारी कॉन्ट्रैक्ट करती है, देयर इज अ चेंज इन इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल, उनमें चेंज आता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल अक्रॉस द मेम्ब्रेन, झिल्ली में, ऑफ कार्डियक मसल फाइबर, ठीक है। ये तो हो गई डेफिनेशन। ये मैंने एक डायग्राम बनाया है, ये देखिएगा। ये हमारा ईसीजी में ऐसे ऐसे ही चलता है। ये तो डायग्राम जो है वो नॉर्मल वे में है, यानी कि हार्ट में कुछ भी प्रॉब्लम ना हो तो लाइनिंग ऐसे दिखेंगी तुमको। ये पी वेव, मतलब इनको वेव बोलते हैं, ये सारी वेव है, ठीक है। ये ईसीजी का डायग्राम है, पी वेव, क्यू आर एस टी, ठीक है। ये पी वेव सिंगल होती है, क्यू आर एस टी ये चारों मिलके एक वेव बनाती है, ठीक है। तो एक एक को करते हैं। पी वेव इज अ एट्रियल ओरिजिन,
ये हमारे एट्रियल यानी कि एट्रियम ओरिजिन है, कॉल्ड एट्रियल कॉम्प्लेक्स। इसको हम एट्रियल कॉम्प्लेक्स बोलते हैं। QRST वेव, ये हमारी वेंट्रिकुलर ओरिजिन है, वही वेंट्रिकुलर की तरह है, ये कलेक्ट करती है, जिसको हम बोलते हैं वेंट्रिकुलर कॉम्प्लेक्स। ये हो गई हमारी P वेव, QRST वेव। अब एट्रियल कॉम्प्लेक्स क्या होता है और वेंट्रिकुलर कॉम्प्लेक्स क्या होता है, अब इनको बताऊंगा मैं। तो चलो अब इसको करते हैं एट्रियल कॉम्प्लेक्स को। एट्रियल कॉम्प्लेक्स यानी कि अभी मैंने बताया था P वेव है, ठीक है। ये क्या है देखो, देखते हैं। इट इज फर्स्ट अपवर्ड डिफ्लेक्शन, यानी कि हमारे जो ग्राफ में फर्स्ट जो ग्राफ है वो अपवर्ड कर रहा है, यानी कि ऊपर की तरफ डिफ्लेक्ट कर रहा है। इट इज स्मॉल, और वो छोटी आकृति में मतलब थोड़ा ही घूम रहा है, ठीक है। बट कांस्टेंट वेव, वो वहीं पर कांस्टेंट है, ना तो वो ऊपर बढ़ेगा या नीचे घटेगा, वो कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। अगर नॉर्मल वे है तो हैविंग राउंडेड और पॉइंटेड टॉप, ठीक है। दिस वेव इज कोज्ड, ये वेव क्या कोज करती है, बाय इम्पल्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, हमारी इम्पल्स जब कॉन्ट्रैक्शन करती है विद द एट्रिया यानी कि एट्रियम में, ठीक है। वेंट्रिकुलर कॉम्प्लेक्स, इसमें 4 वेव होती है QRST, ठीक है। ये वेव, दीज 4 वेव आर कोज्ड बाय, ये जो 4 वेव है ये क्या कोज करती है, बाय वेंट्रिकुलर एक्टिविटी एंड कलेक्टिवली कॉल्ड वेंट्रिकुलर कॉम्प्लेक्स। ये हमारी वेंट्रिकुलर एक्टिविटी में वो करती हैं, मतलब डिफ्लेक्ट प्रॉब्लम जो भी है वेंट्रिकुलर में, तो ये QRST वेव दिखाती है हमको, ठीक है। अब इसका इम्पोर्टेंस क्या है, द चेंजेस ECG, अगर ECG में चेंज आता है तो आर ऑब्जर्व्ड इन केसेस ऑफ डिसऑर्डर ऑफ हार्ट एंड ब्लड वेसल्स, यानी कि हमारा हार्ट या ब्लड वेसल्स में प्रॉब्लम है, ठीक है। अगर हमारी ECG में ये नॉर्मल में जो मैंने डायग्राम तुमको दिखाया था, इससे अगर कुछ हटके अगर तुमको वो ग्राफ में दिखाई दे रहा है तो हमारे हार्ट में या ब्लड वेसल्स में डिसऑर्डर है, यानी कि प्रॉब्लम है। इन कार्डियक एबनॉर्मलिटीज ECG आर हेल्पफुल इन आइडेंटिफाई ऑफ हार्ट डिसऑर्डर। ये हो गया हमारा हार्ट कंप्लीट। तो इसके 4 पार्ट हो गए हैं, 4 या 5 जो भी हुए हैं, वो तुम्हारे को मैंने 2-2 टॉपिक, वही एक पार्ट में 2-2 टॉपिक लिए हैं ताकि तुमको अच्छे से समझ आ जाए। अब होता है हमारा हार्ट कंप्लीट। अगर किसी को समझ ना आए तो मेरे को पर्सनल DM कर सकता है, कमेंट कर सकता है, मैं कमेंट पढ़ता हूँ, ठीक है। किसी को समझ ना आए या कुछ भी परेशानी है तो मेरे को कमेंट में बताए, उसका सॉल्यूशन मैं निकालूंगा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो तक चैनल पर बने रहिए।